हमें स्ट्राइडर सुनाई देती हैं बहुत, क्योंकि ये हाई पिच होती है। तो इसके 3 लेवल होते हैं, सुप्राग्लॉटिस यानी कि वोकल कॉर्ड के ऊपर, ग्लॉटिक यानी कि जो वोकल कॉर्ड में, या और सबग्लॉटिक यानी कि दोनों में, वोकल कॉर्ड के ऊपर भी और वोकल कॉर्ड में भी। तो क्या होता है, अगर कोई भी ये आता है आपके वाइवा में, ऐसे क्यों में ये क्वेश्चन आता है कि कोई भी बच्चा प्रेजेंट कर रहा है, साइनोसिस हो रहा है उसको, और हाइपोक्सिया की कंडीशन हो रही है, और हाइपरकेप्निया है, और उसको दे दिया कि उसको इंस्पिरेटरी स्ट्राइडर सुनाई दे रहे हैं, तो क्या है, तो दैट इज सुप्राग्लॉटिक। आपके जो है जो वोकल कॉर्ड है उसके ऊपर उसकी फॉरेन बॉडी जो है फंसी हुई है। आपको जब नाम दे दिया कि इंस्पिरेटरी स्ट्राइडर इज ऑलवेज एसोसिएटेड विद द सुप्राग्लॉटिक जो है रीजन, यानी कि वोकल कॉर्ड के ऊपर वो फॉरेन बॉडी फंसी हुई है। लेकिन अगर जब पेशेंट, ये क्वेश्चन आता है कि जब पेशेंट इंस्पायर नहीं कर रहा बल्कि एक्सपिरेटरी स्ट्राइडर सुनाई दे रही है, तो हमेशा याद रखें वो ग्लॉटिक यानी कि वोकल कॉर्ड में फंसी हुई है। और अगर आपका आता है कि सब ग्लॉटिक यानी कि इंस्पिरेशन पे भी आ रही है, एक्सपिरेशन पे भी आ रही है, तो यानी कि बोथ, तो दैट इज सब ग्लॉटिक। तो यानी कि सब ग्लॉटिक यानी कि वोकल कॉर्ड के नीचे वाले पोर्शन में आ रही है। तो दैट इज आपकी क्रैकल्स के अंदर, स्ट्राइडर्स के अंदर जो है हमेशा ये हाई पिच होती है, अपर वे में होती है, और जो हमारा जो अपर एयर फेस है उसके अंदर होती है, और ये फॉरेन बॉडी या जो ट्यूमर वगैरह है उससे ज़्यादा एसोसिएटेड होती है स्ट्राइडर। सो दिस इज़ द लास्ट इज़ प्लूरल फ्रिक्शन रब। तो प्लूरल फ्रिक्शन रब जो होता है वो क्या होता है कि जैसे कि हमें पता है कि हमारे लंग्स और लंग्स के सराउंड किया होता है हमारा प्लूरल कैविटी ने, ठीक है, प्लूरल कैविटी ने सराउंड किया होता है हमारे लंग्स को, और इसके अंदर होता है प्लूरल फ्लूइड, ताकि ये जो लेयर हैं आपस में वो आपस में जो है टकराए ना, और अजीब तरीके की आवाज़ ना आए, और एक्सपिरेशन इंस्पिरेशन में कोई भी फ्रिक्शन ना हो। तो इसका काम ये रहता है। लेकिन अगर किसी भी वजह से इनके अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाए, या फाइब्रोसिस हो जाए, या स्कारिंग हो जाए, इन्फेक्शन हो जाए, किसी भी तरीके से इन के अंदर, इसके आपके प्लूरल कैविटी के अंदर, प्लूरल स्पेस के अंदर ये चीज़ें हो जाएं, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारे जो आपकी जो फ्रिक्शन है, प्लूरल फ्रिक्शन रब की, हमें जो ऑस्कल्टेट करने में हमें आवाज़ सुनाई देती है। और आप जब भी एक्सपायर करते हो, इंस्पायर करते हो, तो दोनों में ये जो हमारी जो लेयर हैं आपस में ये फ्रिक्शन करती हैं, आपस में टकराती हैं, जिसकी वजह से प्रोड्यूस होते हैं साउंड, प्लूरल फ्रिक्शन। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी आवाज़ को सुनाएंगे भी। तो दिस इज़ ऑल अबाउट, अब आपका ऑस्कल्टेशन का पार्ट कंप्लीट हो गया है। अच्छा, एक चीज़ उसमें इंपॉर्टेंट थी कि जो हमने छोड़ दी थी कि ब्रेथ साउंड के अंदर वेसिकुलर ब्रेथ साउंड और ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड में क्या डिफरेंस होता है। ये आपका क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है वाइवा में। हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे इसको विथ द साउंड, कि कैसे साउंड आते हैं वीजेस में, ब्रोंकाई में, क्रैकल्स वगैरह में, और प्लूरल फ्रिक्शन रब में, एंड स्ट्राइडर टू। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।